दोस्तों नमस्कार। मेरा नाम डोमेश साहू अल्टोस इंटरप्राइजेस लिमिटेड से। आइए आज हम बात करते हैं अल्टोस के एक शानदार प्रोडक्ट हील कफ सिरप। जी हाँ दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा ये कफ सिरप है। इसमें बहुमूल्य जड़ी बूटियों का मिश्रण से इसको तैयार किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से यास्ती, वशाका, कांकेतरी, सोमलता, बनफशा, तुलसी, शहद, तितली, शुंठी, गुड़ुंची, काली मिर्च, नवाचार, सत्तू पुदीना, इस तरह से इन सारी जड़ी बूटियों को मिला के इसको बनाया गया है। आइए अब इसके बेनिफिट के विषय में जानते हैं। ये खांसी का नेचुरल तरीके से ट्रीटमेंट करने में सहायता प्रदान करता है। खांसी चाहे वो गीला खांसी हो चाहे सूखी खांसी हो, दोनों तरह के खांसी में इसका बेहतरीन फ़ायदेमंद आप ले सकते हैं। निमोनिया या बुखार की शिकायत है उसको भी दूर करने की काम करता है। साथ साथ ये आपके गले एवं चेस्ट की जो भी इन्फेक्शन है, संक्रमण है, उसको ये दूर करने का काम करता है। ये आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाने का काम करता है। इसका आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। मैं चाहूँगा अल्टोस हील कफ सिरप का आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें और आप इसका बेनिफिट लें। थैंक यू। जय हिंद, जय अल्टोस।